हेलो दोस्तों, क्या हाल है। आज आपको हम दिखाएंगे 10 इंच का स्पीकर का पर्दा चेंज करना। पहले से फट गया है, इसकी पॉइंट यहाँ तार लगी होती है, हमने छुड़ा लिया पहले। इसको खोलना आपको ऐसे कोई दिखा सामान लेंगे आप, धीरे काट लेंगे। टैप को दोबारा भी आप लगा सकते हैं। इसमें 2 तार होता है, काट लेंगे यहाँ से तार को, तो आपको तार बचा तार काट लिया हमने। कटर की मदद से थोड़ा काट लेना पेपर को। चेक कर लेना है। चेक कर लेना कॉइल सही है, इसकी पर्दा तो नहीं ख़राब हुआ। इसमें हवा मार के को इसके अंदर कुछ सामान जाना नहीं चाहिए, चला जाएगा तो निकलेगा नहीं फिर। अब इस चीज़ को अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है आपको। और यहाँ जो तार टूट गया था, ये तार यहाँ से आपको तार ऐसे 2 निकाल लेना है। जो टूटा हुआ तार यहाँ से सोल्डिंग करके हम निकालेंगे। अब हमारा अच्छी तरह सफाई हो गया। ये 2 तार है, एक तार और दूसरा तार, इसको सफाई कर लेना है। ऐसे आपको स्प्रिंग वायर होता है, थोड़ा ये मोटा होता है। यहाँ से आपको साइज यहाँ तक आपको मिलेगा 2 पीस। उसके बाद आपने यहाँ पे छेद पे इसमें डाल लेना है दोनों को। यहाँ पे इसके बाद यहाँ पे आपको जो तार है आपको अच्छी तरह से देख लेना है। तार हमने जोड़ लिया इसके अंदर। अब यहाँ पे सोल्डिंग कर देना है इस जगह में, ये तार टूटे ना।
सोल्डिंग कर लिया इसमें। उसके बाद अपने मीटर से तार को पहले चेक कर लेना है, ठीक है। उसके बाद अपने यहाँ पे फेविक्विक की मदद से आपको तार को यहाँ फिक्स कर लेना है, सही लेना दोनों को। उसके बाद आपने यहाँ पे थोड़ा गूंद लगा लेना है। उसके बाद हमने तार को ऐसे रखना है, रख के इस जगह में हमने सोल्डिंग कर देना है। सोल्डिंग करने के बाद अपने यहाँ पे मीटर से चेक करना है। और ये जो फॉर्म लगा हुआ है इसको भी सफाई कर लेना है हमने। हमारा फॉर्म सफाई हो गया। सफाई करने के बाद आपने यहाँ पे रिंग लगा लेना है चारों पास। उसके बाद हमने पर्दा 10 इंच का जो यहाँ पे हमने कटिंग कर लिया है, और ऐसा होल का मदद से आपने इस तरीके से पेपर को बड़ा कर लेना है, और इस तरीके से इसको इसके ऊपर रख देना है। अब आप इसको हल्का कर इसे दबा देना है। उसके बाद इस जगह में आपको थोड़ा सा फेविक्विक से इसको हल्का सा जोड़ लगा लेना है, यही लेना है। उसके बाद वाइट गूंद से आपको इस जगह भर देना है। बाद इसके अंदर में इस तरीके से इसके गार्ड होता है, इस जगह चिपकाने के लिए ऐसे सफाई कर लेना है। सफाई करने के बाद आपने इस जगह में लगाना है, जो पेज यहाँ पे पेज का कट होता है, जो छेद किया जाता है, वो यहाँ पे हल्का लगा देना है गूंद। पेज का वहाँ उस पार में लगाना है, पेज टाइट भी करना होता है। रिंग को आधा लेके ये जो पेज है यहाँ से लेके इस तरीके से आपको लगा देना है। हमारा स्पीकर अब तैयार हो गया है। अब ये सूख जाने के बाद में ये बजने के लिए तैयार है। हमने अभी सोल्डिंग, अब इसको हमें आराम से इस तरीके से पलट के रख देना है कहीं, इस तरीके से पलट के जब तक गूंद सूखे ना तब तक इसको रख देना है। सूख जाने के बाद अब इसमें 2 पॉइंट में तार जोड़ो और चला सकते हैं। थैंक यू।